कई बार रात में खांसी की वजह से नींद खुल जाती है। कई बार इसका कारण खांसी ना होते हुए आपका एसिड होता है। दरअसल अगर हम रात को लेट हेवी मील्स खा के सोते हैं तो हमारे पेट का एसिड हमारे फूड पाइप से होते हुए हमारे गले में आता है, और रात में क्योंकि हम सोए रहते हैं ये तकलीफ ज़्यादा हो सकती है। तो नेक्स्ट टाइम अगर ऐसा हो रहा हो तो अपने डॉक्टर से ज़रूर मिलिए।